अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय वेरी फर्स्ट व्लॉग। आज का दिन शायद किसी और के लिए बिल्कुल आम हो, लेकिन मेरे लिए बहुत ख़ास है, क्योंकि काफ़ी अरसे से मेरा दिल करता था कि मैं यूट्यूब शुरू करूं, अपनी ज़िंदगी के छोटे छोटे लम्हे आपके साथ शेयर करूं, लेकिन हर बार कोई ना कोई वजह मुझे रोक लेती थी। कभी लगता था कैमरा अच्छा नहीं है, कभी लगता था कंटेंट परफेक्ट नहीं है, और कभी कभी तो लगता था कि लोग मुझे पसंद ही नहीं करेंगे। लेकिन आज मैंने सोचा कि अगर हर चीज़ परफेक्ट होने का इंतज़ार करती रही तो शायद कभी शुरू ही ना कर पाऊँ। हम सबकी ज़िंदगी में कुछ न कुछ तो ऐसा होता है जो हम सब करना चाहते हैं, लेकिन डर की वजह से पहला कदम नहीं उठा पाते। मैं भी उन्हीं लोगों में से थी। मैं हमेशा सोचती थी कि एक दिन आएगा जब सब कुछ परफेक्ट होगा और फिर मैं अपने गोल्स पर काम करूंगी। लेकिन वक्त ने मुझे एक बात ज़रूर सिखाई है कि परफेक्ट कायम कभी नहीं आता। ज़िंदगी रुकती नहीं है, दिन गुजरते रहते हैं और महीना गुजरता रहता है, और फिर एक दिन हमें एहसास होता है कि हम सोचते ही रह गए और हमारा जो परफेक्ट टाइम या जो हमारा जो कल था वो निकल गया है। आज जब मैं अपने रोज़ के काम कर रही थी तो मुझे ये बात महसूस हुई कि ज़िंदगी की खूबसूरती बड़ी अचीवमेंट में नहीं होती, बल्कि उन छोटे लम्हों में होती है जो हम रोज़ जीते हैं। जैसे सुबह की चाय हो गई, किसी किताब के अच्छे से चंद सफ़े जो हम पढ़ते हैं, या फिर खिड़की से आने वाली हवा, या फिर अपने ख्वाबों के लिए की गई छोटी सी मेहनत। ये सब चीज़ें देखने में ही छोटी लगती है, लेकिन असल में यही लम्हे हमारी ज़िंदगी बनाते हैं। कभी कभी हम दूसरों की ज़िंदगी देखकर सोचते हैं कि हमारी लाइफ बहुत सिंपल है, लेकिन सच ये है कि सिंपलिसिटी में भी एक अलग ही सुकून होता है। आज शाम को मैं बाहर जब चली गई और कुछ देर पैदल चली तो हर तरफ एक अजीब सा सुकून था। फूल हवा के साथ झूम रहे थे, रास्ते अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे, और आसमान धीरे धीरे रंग बदल रहा था। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि ज़िंदगी भी कुछ इसी तरह है। हम हर रोज़ अपनी मंजिल की तरफ चल रहे होते हैं, चाहे हमें उसका अंदाज़ा हो या ना हो। हर दिन एक कदम होता है, हर मेहनत एक कदम होता है, और हर कोशिश एक कदम होता है, और धीरे धीरे यही कदम हमें हमारी मंजिल तक ले जाती है। आज डूबते हुए सूरज को देखकर एक बात याद आती है, हर दिन खत्म होता है लेकिन उसके साथ उम्मीद खत्म नहीं होती। सूरज डूबता है ताकि कल फिर नई रोशनी के साथ वापस आ सके। अगर आप भी किसी ख्वाब को लेकर कंफ्यूज है या किसी नई शुरुआत से डर रहे हैं, तो मेरी तरफ से एक छोटी सी बात याद रखिए। आपको परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ शुरू करने की ज़रूरत है। ये व्लॉग भी मेरी उसी शुरुआत का हिस्सा है। अगर आप लोग भी कुछ ऐसा शुरू करने का सोच रहे हैं तो प्लीज़ इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि परफेक्ट टाइम कभी भी नहीं आता। परफेक्ट टाइम आपको बनाना पड़ता है। आप पहले बिगिनर होते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता आप परफेक्ट बन जाते हैं। तो हर चीज़ में मेहनत लगती है, जो भी चीज़ आपको चाहिए होती है, लेकिन आपकी जो शुरू करने का जो परफेक्ट टाइम होता है वो आज है, कल नहीं। आज से शुरू करें, बेशक छोटे लेवल पर शुरू करें। बिजनेस है, सोशल मीडिया है, या कोई भी आपके लाइफ में कुछ भी कोई भी एक्टिविटीज़ है, आप मतलब स्टडी भी करना चाहते हैं, कोई डिप्लोमा कोई डिग्री लेना चाहते हैं, तो वो भी आज ही है उसके हवाले से। तो ये मेरी आज थी एक इम्पोर्टेंट व्लॉग, जो कि मेरी फर्स्ट थी। आई डोंट नो मैंने क्या बोला क्या नहीं बोला, लेकिन मैंने जो बोला अपनी दिल की बातें की और आप लोग के साथ शेयर किया। उम्मीद है आप लोग को मेरी बात पसंद आई होगी। उम्मीद है आप मेरी इस जर्नी में मेरे साथ रहेंगे। अल्लाह हाफिज़, और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू।